हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो स्वरा की लौटेगी आवाज़। सुहागन के एपिसोड्स में आप देखेंगे कि स्वरा की आवाज़ लौटेगी क्योंकि ध्वनि ने काम ही कुछ ऐसा किया है। सो गाइस, ध्वनि वेदांत के रूम में जाकर वेदांत के साथ सुहागरात मनाने की कोशिश करती है और वैसे ही दरवाज़ा अंदर से लॉक कर देती है। और स्वरा को जैसे ही पता लगता है तो स्वरा भागकर जाती है और दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन स्वरा से कुछ भी नहीं होता है। कैसे भी करके स्वरा इतनी कोशिश करती है और उसके बाद स्वरा की आवाज़ वापस आ जाती है। स्वरा रोकने की बहुत ज़्यादा कोशिश करती है और उसी वक्त स्वरा की आवाज़ वापस आ जाती है और फिर स्वरा ध्वनि को बहुत ज़्यादा सुनाती है और ध्वनि शॉक रह जाती है कि ये कैसे हो गया और क्यों हुआ। ध्वनि को लगता है एक बहुत बड़ा झटका। अब स्वरा की आवाज़ वापस आ गई है तो स्वरा अब खुद के लिए लेगी स्टैंड और अपने लिए भी बोलना शुरू करेगी। अब स्वरा चुप नहीं रहेगी। सो गाइज़, आपको क्या लगता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लाती रहूँगी। तब तक के लिए टेक केयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज़।